प्रभात विद्यार्थी मित्रों, अगले वीडियो में हमने चिड़ियाघर की सैर देखी। उसमें हमने कई सारे जानवरों के बारे में भी जाना और आज हम उसमें से कुछ प्रश्न देखेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित अंश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहले हम पढ़ेंगे और उसके बाद उसके आधार पर प्रश्न देखेंगे। तो चलो, कुछ अजब गजब। अगर आप कभी गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि छोटे बच्चे अपनी पलकों को 1 मिनट में औसतन 1 से 2 बार झपकाते हैं, जबकि वयस्कों में यही संख्या करीब 10 होती है। हमारे शरीर को एक वक्त का खाना पचाने या हजम करने में करीब 12 घंटों का समय लगता है। क्या आपको पता है कि हमारे यानी मानव शरीर में नाक व कान 2 ऐसे अंग हैं जिसका आकार पूरे जीवन काल तक बढ़ता ही रहता है। यह पैराग्राफ के आधार पर हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो पहला प्रश्न है, छोटे बच्चे और वयस्कों की पलकें झपकने में क्या अंतर है? तो छोटे बच्चे की पलकें 1 मिनट में 1 से 2 बार झपकती है और वयस्कों की पलकें करीब 10 बार होती है। दूसरा प्रश्न, हमारे शरीर को कौन सा कार्य करने में 12 घंटे लगते हैं? तो हमने देखा हमारे शरीर को एक वक्त का खाना पचाने या हजम करने में 12 घंटे लगते हैं। प्रश्न तीसरा, शरीर के ऐसे कौन से 2 अंग हैं जो पूरे जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं? तो हमने देखा शरीर के नाक व कान ऐसे अंग हैं जिसका आकार पूरे जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं। तो उसे आपको अपनी नोटबुक में प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। अब आगे देखते हैं। उदाहरण के अनुसार रेखांकित शब्दों की जगह उचित शब्द रखकर वाक्य पूरा कीजिए। हमको उदाहरण दिया गया है, पेड़ पर बंदर लटक रहा है। बंदर के नीचे लीटी है। उसका जवाब है, पेड़ पर बंदर की जगह बंदरिया लटक रही है। तो इसी तरह हमें नीचे भी करना है। तालाब में हाथी नहा रहा है। तालाब में हाथी नहा रहा है। तो हाथी की जगह हाथी नहीं आएगा। तो तालाब में हाथी नहीं नहा रही है। रेगिस्तान में ऊँट दौड़ रहा है। तो ऊँट की जगह क्या आएगा? ऊँटनी। जंगल में मोरनी नाच रही है। मोरनी की जगह मोर आएगा। पिंजरे में शेर दहाड़ रहा है। तो पिंजरे में शेरनी दहाड़ रही है। अब नीचे हमें चित्र दिया गया है। उसके आधार पर चित्र का हमें वर्णन करना है। चित्र में जो दिखाई दे रहा है उससे हमें वाक्य बनाकर लिखना है। तो ये आपको आता ही है। तो आप चित्र के आधार पर अपनी नोटबुक में उसका वर्णन करना। अब नीचे देखते हैं। चित्र के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। हमें 4 चित्र दिए गए हैं। उसके आधार पर रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। पहला है, खाली जगह जोर से गरजा। कौन जोर से गरजता है? तो शेर। तो रिक्त स्थान में शेर आएगा। दूसरा, चिड़ियाघर में एक सींग वाला खाली जगह था। तो एक सींग वाला कौन था? सोचो। एक सींग वाला गेंडा था। तालाब में तैर रही है। तालाब में कौन तैरती है? तो देखो चित्र में बतख। चौथा, हरियल खाली जगह तैरते करता था।
हरियल तोता टें करता था। अब आगे हमें कुछ चित्र दिए गए हैं, उसके बाजू में हिंदी और गुजराती में नाम दिए गए हैं। आपको भी अपनी नोटबुक में हिंदी नाम और उसकी बाजू में गुजराती नाम लिखने हैं। तो चलो हम पढ़ते हैं, आपको भी मेरे साथ पढ़ना है। शेर, शेर को गुजराती में क्या कहते हैं? तो सिंह। मछली, माछली। काकातुआ, काका कौवा। बंदर, वांदरो। बतख, बटक। मोर, मोर। गेंडा, गेंडो। कछुआ, काछबो। शुतुरमुर्ग, जिराफ। मगर, मगर। हाथी, हाथी। भालू, રીંછ। तोता, पोपट। ऊँट, ऊँट। तो चलो अब जो मैंने आपको होमवर्क दिया है, जो लिखना कहा है अपनी नोटबुक में, उसे आपको लिखना है। चलो हम फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ।